औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ स्टूडेंट्स, ये जो कोरोना वायरस की वजह से हमारी स्टडी में ब्रेक आया हुआ है, तो उस ब्रेक को जारी रखने के लिए जो हमने व्हाट्सएप के थ्रू पढ़ने का सिलसिला शुरू किया है, तो आज इस हवाले से इसका ये तीसरा लेक्चर होगा जो आपके चैप्टर नंबर 7 में है। हमने बाकी इसमें जो एक दो तीन टॉपिक्स रहते हैं उसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक था वो मैंने देखा है, तो उसमें है वो सोल्डरिंग के नाम से। और सोल्डरिंग की जब आप इसको पढ़ेंगे या मज़ीद इसकी डिटेल में जाएंगे तो आपको ब्रेजिंग और वेल्डिंग के वर्ड्स मिलेंगे। तो इस हवाले से हमने इसको जो टॉपिक दिया है, नाम दिया है, वो है सोल्डरिंग, ब्रेजिंग एंड वेल्डिंग। हम अब इन तीनों कॉन्सेप्ट को समझेंगे कि इनमें क्या माइनर डिफरेंसेस हैं और कहाँ कहाँ पे आपस में सिमिलर हैं, और हमारे डेंटिस्ट्री में इसका क्या ताल्लुक़ है इसके साथ। वाई वी स्टडी द सोल्डरिंग प्रोसेस। तो जो अगर मैं कहूँ कि दरिया को कूज़े में बंद करना, तो मैं इसको एक नाम दे सकता हूँ कि इज़ अ कॉन्सेप्ट ऑफ जॉइनिंग ऑफ टू मेटल्स, इज़ अ कॉन्सेप्ट ऑफ जॉइनिंग ऑफ टू मेटल्स और एलाइज। अगर आप दो लोहे के पीसेस को आपस में जोड़ना चाहें तो या तो आप सोल्डरिंग करेंगे या उसको ब्रेजिंग करेंगे या फिर आप वेल्डिंग करेंगे। वेल्डिंग हम लोग जानते हैं, हम जो घरों में ये दरवाज़े खिड़कियाँ स्टील की बनाते हैं तो वो दुकानदार जो है या जो वेल्डर है उसको बना के वेल्डिंग के ज़रिए बनाता है। तो वेल्डिंग का प्रोसेस हमने देखा है कि वेल्डिंग कैसी की जाती है। उन दो पीसेस को करीब किया जाता है और एक रॉड होती है, और वो जब आप बिजली से इसको कनेक्ट करते हैं तो ज़बरदस्त हीट पैदा होती है और बिल्कुल एक शोला सा होता है, आप देख भी नहीं सकते। इवन वेल्डर मैन ने भी जो है वो स्पेशल वेल्डिंग गॉगल्स लगाए होते हैं। तो वेल्डिंग तो हम जानते हैं, लेकिन वेल्डिंग हम इतना करते भी नहीं है। वेल्डिंग मैंने सिर्फ इसलिए डाला रखा हुआ है कि ये सारे जो है ये एक जॉइनरी है मेटल्स एंड एलॉयज़ की। तो हमारे साथ जो रिलेटेड है वो है सोल्डरिंग और ब्रेजिंग, जो कि बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ दी जॉइनिंग ऑफ टू मेटल्स एंड एलॉयज़। तो जो सटल डिफरेंस है इन दोनों में वो आगे हम चल के इसको मज़ीद आपके लिए आसान बनाएंगे इंशाल्लाह। तो सोल्डरिंग और ब्रेजिंग हम कहाँ करते जी? हम डेंटल एप्लीकेशंस में करते हैं। अगर हमने पढ़ा, अगर आपको याद हो तो क्लास में हमने एक वीडियो भी दिखाई थी कि जब हम ऑर्थोडोंटिक में एक दो ब्रैकेट्स और वायर्स को आपस में जॉइन करते हैं, इस तरह हम कास्ट पार्शल डेंचर जो होता है, जॉइनिंग ऑफ द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कास्ट पार्शल डेंचर, ये हम प्रोस्थोडोंटिक्स में करते हैं। तो और जॉइनिंग ऑफ द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द आर्थोडोंटिक अप्लायंसेस, ये हम आर्थोडोंटिक्स में करते हैं। मोस्टली इन दो फील्ड्स ऑफ डेंटिस्ट्री में जो है ये सोल्डरिंग और ब्रेजिंग का काम किया जाता है। लिहाजा इसके बेसिक फंडामेंटल को हमारे लिए समझना बहुत ज़रूरी है। अब इससे अगर हम नीचे जाएं, मैंने कहा था कि ये तीनों कॉन्सेप्ट जो हैं इनका मेन डिफरेंस जो है वो टेम्परेचर पे है। टेम्परेचर पे कैसे है? टेम्परेचर पे ऐसे है कि अगर हम एक थर्मामीटर ले लें, ये जो मैंने एक आपके लिए बनाया हुआ है इधर, और इस पे हम एक इमेजनरी हमने ग्रेडिंग की हुई है कि 0 फ़ारेनहाइट, 840 फ़ारेनहाइट और 50,000 फ़ारेनहाइट, यानी आप ऊपर जा रहे हैं तो टेम्परेचर आपके साथ जो है वो बढ़ रहा है। अगर हम सेंटीग्रेड स्केल पे देखें तो 0 फ़ारेनहाइट जो है वो -18 डिग्री सेंटीग्रेड, इस तरह 840 फ़ारेनहाइट जो है वो है 450, ऑलमोस्ट 452 बनता है, लेकिन हम इसके लिए 450 ही आम, अगर MCQs वगैरह आता है कि सोल्डरिंग और ब्रेजिंग के दरमियान कौन सा टेम्परेचर डिफरेंस है, तो आप कह सकते हैं कि वो है 450। 452 भी ठीक है, ज़्यादा एक्यूरेट या मैथमेटिकल करेक्शन जो है वो 452 की है, लेकिन अगर आप लिटरेचर उठा के देखें तो वो 450 ही कॉन्सेप्ट क्लियरेंस के लिए जो 450 लिखते हैं। और वेल्डिंग जो है ये जो है इंतहाई हाई टेम्परेचर पे किया जाता है। 30,000 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर भी ये वेल्डिंग जो है बहुत किया जाता है। तो ज़ाहिर है हम वेल्डिंग तो नहीं करते, हम सोल्डरिंग और ब्रेजिंग में हम ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं।
तो ये पता चला कि सोल्डरिंग इज़ अ प्रोसेस इन विच द जॉइनिंग प्रोसीजर इज़ डन बिलो द 450 डिग्री सेंटीग्रेड, और ब्रेजिंग इज़ अ प्रोसेस इन विच द जॉइनरी इज़ डन अबाव द 450 डिग्री से ही, लेकिन इतना नहीं कि वो आप वेल्डिंग में जाके कर लें, ख़ास रेंज तक ही आप लेट से अगर ये 450 है तो आप 3000 डिग्री सी या समझें 1500-2000 डिग्री सेंटीग्रेड तक अगर आप करेंगे तो शायद ये आपके पास ब्रेजिंग आए। लेकिन अगर आप और मज़ीद ऊपर जाते हैं तो फिर जो है वो वेल्डिंग कहलाएगा, हम उसको फिर ब्रेजिंग नहीं कह सकते। अच्छा, यहाँ आते हैं कि ये किया कैसे जाता है और इसके और क्या डिफरेंसेस हैं। इसके अलावा टेम्परेचर के अलावा भी इन दोनों में कुछ माइनर डिफरेंसेस पाए जाते हैं जो हम वो यहाँ देखेंगे आगे। लेट्स से कि हम सोल्डरिंग कर रहे हैं, हम जानते हैं कि सोल्डरिंग जो है वो 450 डिग्री सेंटीग्रेड से बिलो प्रोसेस है। अब अगर हमारे पास दो मेटल्स हों जिसको हम जोड़ना चाहें, उनको पेरेंट एलॉय या पेरेंट मेटल्स हम कहेंगे। सो दिस ए एंड बी जो है यहाँ पे एक वो है मेटल है या एलॉय है, और बी हमारा जो मैंने शेड किया हुआ इसका मतलब है कि ए इज़ नॉट लाइक अ बी। सो दीज आर टू डिफरेंट एलॉय पीसेस विच वी वांट टू जॉइन। तो इन दोनों का वो ये है कि ये भी हाई मेल्टिंग एलॉय होगा और ये भी हाई मेल्टिंग एलॉय होगा। अब हम क्या करेंगे, हम इन दोनों को पहले क्लोज अप्रॉक्सीमेशन में ले आएंगे और हमारे पास एक तीसरी एलॉय हो सकती है। तीसरी एलॉय, इसको मैंने सी कहा हुआ है और इसको मैंने डॉटेड से जाहिर किया है कि इट्स नॉट लाइक ए एंड बी, इट्स इज़ टोटली डिफरेंट। और इसकी मेन जो वो है कैरेक्टरिस्टिक है कि ये बड़ा लो फ्यूजिंग होगा, इसलिए कि सोल्डरिंग अगर आप देखें तो हम ये 450 से नीचे करते हैं। तो जब हम इसको यहाँ रखेंगे और इसको हम हीट प्रोवाइड करेंगे तो वो इन दो पार्ट्स को भी गर्म करेगा, लेकिन ये सिर्फ गर्म हो जाएंगे, इनमें कोई रिक्रिस्टलाइजेशन या मेल्टिंग या सॉफ्टनिंग इन द पेरेंट पार्ट्स की नहीं होगी। सिर्फ ये हमारा जो लो मेल्टिंग सोल्डरिंग रॉड या जो एलॉय हमारा है ये ही फ्यूज़ कर जाएगा, ये मेल्ट कर जाएगा, और इन दोनों उसके दरमियान जो माइक्रोस्कोपिक गैप्स हैं ये उनमें फिल कर जाएगा, फ्लो कर जाएगा, कैपिलरी रिएक्शन हम उसको कहते हैं। तो ये जो है जब ये को कूल हो जाएगा तो ये दोनों पार्ट्स आपस में जोड़ देगा। तो आपने देखा कि मेन डिफरेंस जो है वो ये है कि जो पेरेंट्स मेटल हैं वो मेल्ट नहीं करते, वो जस्ट हॉट हो जाते हैं, जबकि सोल्डर रॉड जो है जिसको आप फ्यूजन मटेरियल के तौर पे या आप यूज़ जॉइनिंग मटेरियल के तौर पे यूज़ करना चाहें तो ये जो है ये मेल्ट कर जाएगा। सो दिस इज़ वेल, ये काफ़ी लो टेम्परेचर का होगा। और अगर हम यहाँ ज़रा और नीचे देखें तो ये अक्सर जो होती है ये एलॉय रॉड होती है और ये लेड टिन एलॉय होता है, और ये जो है इसकी जो मेल्टिंग पॉइंट है वो तकरीबन 250 डिग्री सेंटीग्रेड। तो आपने देखा कि वो जो हमने इसके लिए डिमार्केशन लाइन बनाई हुई है कि ये 450 के नीचे है, तो ये हमारे ये शर्त भी यहाँ पूरी हो रही है कि 250 जो है इज़ वेल बिलो द 450 टेम्परेचर। तो फिर इसमें अब अगर हम ब्रेजिंग की तरफ आ जाएं तो ये तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि पहले रिएक्शन पे हम थोड़ा बाद में बात करते हैं। अब अगर हम ब्रेजिंग देंगे तो ब्रेजिंग ये है कि ये 450 कम से कम ये 450 डिग्री सेंटीग्रेड से अबाव ये प्रोसेस होगा। तो उसी तरह ये भी पेरेंट जो दो मेटल पार्ट्स हैं वो आपको जोड़ना चाहें तो दोनों हाई मेल्टिंग पॉइंट वाले होने चाहिए, और डिफरेंट सिमिलर भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी। यहाँ पे दोनों सिमिलर हैं, यहाँ भी दोनों सिमिलर, यहाँ पे डिसिमिलर हैं। लेकिन जो सोल्डरिंग या ब्रेजिंग रॉड, अब मैं इसको सोल्डरिंग रॉड नहीं कहूँगा, ये ब्रेजिंग रॉड कहूँगा, ये एक एलॉय का होगा। तो ये जब एलॉय, हम इन दोनों को उसी तरह पहले पार्ट्स को अप्रॉक्सीमेट करेंगे और फिर हम इसको हीटअप करेंगे, और जो हमारा रॉड जो है वो सोल्डरिंग रॉड या ब्रेजिंग रॉड ये इनके दरमियान मेल्ट कर जाएगा, और उसी तरह जो इनमें माइक्रोस्कोपिक गैप्स होती हैं उनमें जाके जो है वो फ्लो करता है। उस वक्त तो जो मोल्टन होता है तो वो उस माइक्रोस्कोपिक डिटेल्स में जाके सेट हो जाता है, बाद में सॉलिडिफाई हो जाता है, तो इन दोनों पीस को जॉइन कर लेता है, जॉइन आ जाता है इसके साथ। तो ये ब्रेजिंग रॉड जो है
ये मोस्टली जो है कॉपर टिन या कॉपर जिंक एलॉय होती है, और इस जो सोल्डरिंग या ब्रेजिंग रॉड जो है इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है ये 650 है। तो 650 आप देखेंगे जो मेन डिमार्केशन हमने रखा था कि ब्रेजिंग इज़ अ प्रोसीजर विच इज़ डन एट अ टेम्परेचर वेल अबाव द 450। तो ये देखें कि जो रॉड का या सोल्डरिंग रॉड का जो मेल्टिंग टेम्परेचर है वो जो है वो 650 है, जो कि वेल अबाव है 450 के। इसमें के साथ ही हम वेल्डिंग पे जाते हैं कि वेल्डिंग के लिए अब ये आपने देखा कि जो ब्रेजिंग और सोल्डरिंग में हमने पेरेंट्स वो जो हैं मेटल ये सिमिलर भी हो सकते हैं और डिसिमिलर भी हो सकते हैं, लेकिन डिसिमिलर हमेशा होगा वो जॉइनिंग या सोल्डरिंग रॉड ये हमेशा डिफरेंट होगा अपने पेरेंट्स जॉइनिंग पीस से। लेकिन यहाँ पे देखते हैं वेल्डिंग जो है ये बहुत हाई, कम से कम आप कह लें कि 3-4 हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर ऊपर ही होता है ये। तो एक तो टेम्परेचर डिफरेंस आ गया ब्रेजिंग और सोल्डरिंग के साथ इसका। दूसरा ये है कि वेल्डिंग में हमेशा कोशिश ये होती है कि सिमिलर पीसेस को जॉइन किया जाता है, और जो फ्यूजन मटेरियल या जो सोल्डरिंग या वेल्डिंग मटेरियल यूज़ होता है वो भी उसी कंपोजिशन का होता है जैसे आपने जिन पार्ट्स को जोड़ना है। इफ़ इट इज़ ए सो देन द जॉइनिंग रॉड जो मटेरियल आप यहाँ पे फ्लो मेल्ट करेंगे वो भी जो है उसी कंपोजिशन का और उसी नेचर का होता है। तो बहुत बड़ा डिफरेंस है। अब इसमें होता क्या है कि जहाँ आप ये रॉड लगाएंगे इन दो पहले इन दो पीसेस को करीब कर लेंगे, अप्रॉक्सीमेट कर लेंगे, और जब हम इसको हीट के ज़रिए गर्म करेंगे तो ये और ये दोनों पेरेंट पार्ट्स जो हैं ये एक लोकलाइज यहाँ पे ये सारे तीनों जो हैं ये मेल्ट कर जाएंगे। सो यू विल हैव, जो वर्ड यूज़ हुआ है मैंने किताब में भी देखा है कि अ पूल ऑफ एलॉय, पूल मोल्टन एलॉय, इसका ये पार्ट ये वाला ऐसा ये भी मेल्ट कर जाएगा, ये भी मेल्ट कर जाएगा, और जो मटेरियल आप यहाँ डाल रहे हैं वो भी मेल्ट कर जाएगा। तो जब आपने इधर मटेरियल रख दी है गर्म हो के मेल्ट होने के बाद जब ये सॉलिडिफाई होगा तो आपके पास एक स्ट्रक्चर जो होगा वो ऐसे होगा कि ये बीच में जो मटेरियल आया है ये तीनों, ये भी ए और ये भी ए, तो ये तीनों एक ही उसके। तो आपने देखा कि सोल्डरिंग में डिफरेंट या डिसिमिलर सोल्डरिंग मटेरियल यूज़ होता है जॉइनिंग मटेरियल, लेकिन वेल्डिंग में वही मटेरियल होता है और हम ये तीनों को गर्म करते हैं और तीनों जो है ये मोल्टन हो जाते हैं। लेकिन ये जो मेल्टिंग होती है सिर्फ इन मार्जिनस पे और सिर्फ इस रॉड की होगी, बाकी पूरे का पूरा मेल्ट नहीं होगा, वरना फिर तो स्ट्रक्चर ही सारी जो है वो बैठ जाएगी। सो दिस इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ द जॉइनिंग ऑफ डिफरेंट एलॉयज़ एंड मेटल्स। अब अगर हम यहाँ आएँ तो नीचे हमने और भी थोड़ा सा इसको आपके लिए मज़ीद भी एक्सप्लेनेशन दी है कि अगर आप डिसिमिलर या सिमिलर मेटल को सोल्डर करना चाहें तो सोल्डरिंग जो है उसमें जो आप सोल्डरिंग मटेरियल जो है वो इन दोनों के दरमियान जो माइक्रोस्कोपिक डिटेल्स हैं उनमें कैपिलरी एक्शन के ज़रिए जाएगा, ठीक है ना, कैपिलरी एक्शन के ज़रिए। और ये जॉइंट इतना मजबूत नहीं होता, ये वीक जॉइंट होता है। जहाँ पे हाई स्ट्रेसेस हों, हैवी लोड्स हों, तो ये वहाँ काम नहीं करता। मोस्टली आपको ये रेडियो टीवी के सर्किट वगैरह में वो काविया जिसको हम कहते हैं, काविये से हम ये करते होते थे, लोग करते हैं। हमारे डेंटिस्ट्री में सोल्डरिंग इन मानों में हम फिर ये हमारे उसका नहीं है, इसलिए कि जो हम डेंटल प्रोस्थेसिस बनाते हैं तो उन पे काफ़ी स्ट्रेसेस होती हैं, तो वी नीड अ स्ट्रॉन्गर जॉइंट। तो स्ट्रॉन्गर जॉइंट हमने इसको पहले से ही वो कर दिया है कि ये जो है इतना स्ट्रॉन्ग जॉइंट सोल्डरिंग से आपके पास नहीं आ सकता, इसलिए कि जो एलॉय आप यूज़ कर रहे हैं वो इन इटसेल्फ इज़ अ वेरी लो मेल्टिंग एलॉय। तो लो मेल्टिंग से आपको इतनी अच्छी स्ट्रेंथ आपको नहीं मिल सकती जॉइंट की। तो आप कह सकते हैं कि डेंटिस्ट्री में बेसिकली हम ज़्यादातर सोल्डरिंग नहीं करते, ये हम इलेक्ट्रिकल एप्लीकेशन में जहाँ पे टीवी के अंदर और रेडियो के अंदर और जो छोटे छोटे इलेक्ट्रिकल सर्किट्स होते हैं अगर उनमें कोई ख़राबी आती है तो वहाँ पे जो हम जॉइनिंग करते हैं, ताकि वो सिर्फ स्ट्रेंथ की ज़रूरत नहीं होती, ताकि सिर्फ इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी उसे हो सके, तो वो हम इसलिए यूज़ करते हैं। तो सोल्डरिंग जो है इस अगर हम स्ट्रेंथ वाइज देख लें तो सबसे वीक जॉइंट हमें सोल्डरिंग के ज़रिए मिलता है। और इसके बाद जो वो है ये
ब्रेजिंग में हम देखते हैं कि यहाँ भी यूनियन होती है बाई कैपिलरी रिएक्शन, कि जो सोल्डरिंग मटेरियल आपने डाला है वो इन दोनों के दरमियान जब फ्लो करेगा तो इनके माइक्रोस्कोपिक डिटेल में जाएगा। जिस तरह हम माइक्रो मैकेनिकल बॉन्डिंग हमने कंपोजिट में पढ़ी थी, द सेम कॉन्सेप्ट कि ये भी वहाँ उन माइक्रो डिटेल्स में जाके सोलिडिफाई हो जाएगा और दोनों पीसेस को एब्रिज कर देगा, साथ रख देगा। लेकिन जो जॉइनिंग फिनामिना है बेसिक है वो है वही कैपिलरी रिएक्शन। ये थोड़े स्ट्रॉन्ग जॉइंट होते हैं इनके मुकाबले में, और ये इनकी डेंटल एप्लीकेशंस है कि ये हम डेंटिस्ट्री में, तो आप कह सकते हैं कि टेक्निकली किताब में सोल्डरिंग लिखा हुआ है, लेकिन अगर आप ज़्यादा डिटेल में जाएंगे उसकी, तो टेक्निकली व्हाट वी डू द जॉइनिंग प्रोसेस इन डेंटिस्ट्री कैन बी टर्म्ड एज द ब्रेजिंग प्रोसेस। और वेल्डिंग को अगर हम देखें तो वेल्डिंग जो है ये सारे सिमिलर मेटल का होता है और स्ट्रॉन्ग जॉइंट जो है ये इसमें बनते हैं। और जो ज़्यादा हैवी लोड वाली एप्लीकेशंस हैं, आप एक ऐसा जॉइंट बनाना चाहते हैं कि जो है दो मेटल पीसेस को जोड़ना चाहते हैं जो बाद में बहुत ज़्यादा लोड को विथस्टैंड कर सकें, तो उसके लिए फिर ये सोल्डरिंग और ब्रेसेस आपके काम नहीं आएगी, बल्कि आपको फिर वेल्डिंग करनी पड़ेगी। सो ये जो है दिस इज़ द बेसिक कॉन्सेप्ट, और ये हमारा आज का तीसरा लेक्चर था। होप कि आप लोग जब अब इसको एक प्रॉपर उसकी शक्ल देंगे नोट्स की, तो आप शायद इससे अच्छा अपने लिए बना सकें। और यहाँ पे एक और इजाफी बात मैं थोड़ी सी करना चाहूँगा कि जो मैंने कहा है कि जो यहाँ पे सोल्डरिंग एलॉय यूज़ होती है लेड और टिन की, और ये 250 इसका मेल्टिंग पॉइंट है, और यहाँ पे जो ब्रेजिंग में हम ब्रेजिंग रॉड या सोल्डरिंग रॉड यूज़ करते हैं ये कॉपर टिन या कॉपर जिंक की होती है। ये दोनों इनको हम यूटेक्टिक एलॉय कहते हैं। यूटेक्टिक एलॉय हम इनको क्यों कहते हैं, अगर आपको याद हो कि हमने जब वो किया था, दो मेटल्स थे हमारे पास, लेट्स से ये ए मेटल है और यहाँ पे बी मेटल है, आप इस तरफ जाएंगे तो बी आहिस्ता आहिस्ता कम और ए ज़्यादा हो जाएगा। तो हमारे पास कुछ ऐसी वो आई थी कि ये हमारे पास लिक्विडस लाइन था और ये सॉलिडस लाइन था। इस तरफ हमारे पास एल था, यहाँ सारा सब कुछ लिक्विड था, एलॉय मोल्टन एलॉय थी। यहाँ पे हमारे पास था सॉलिड में, जिसको हमने अल्फ़ा से ज़ाहिर किया था, और ये जो ट्रांजिशनल रीजन है बीच में, इसमें एल और अल्फ़ा दोनों मौजूद हैं। ये बाइनरी एलॉय फेज़ डायग्राम है, लेकिन एक और जो बाइनरी एलॉय दूसरी ये भी हो सकती है कि अगर आपके पास लेड से ये जो हमने अभी कहा है कि ये लेड और टिन का, अगर आप लेड और टिन का एक वो बनाएं, ये आपके पास पी बी यानी लेड हो जाएगा और ये जो है टिन हो जाएगा SN। तो आप जब इनको इसका एक डिफरेंट ये लेड और ये टिन, इसका डिफरेंट फेज़ डायग्राम है। इसका कैसे डायग्राम है कि ये जो है इसका जो लिक्विड लाइन है ये ऐसे नीचे आता है और फिर ये ऊपर जाता है, और अगर आप देखें तो ये ऐसे ये जो पॉइंट है कि यहाँ पे आप देखें ये आपके पास अल्फ़ा है और ये एल है। तो अगर आप टेम्परेचर कम करते हैं तो आप जस्ट जो है एक ऐसे पॉइंट पे जाते हैं जो बिल्कुल करीब सॉलिडस के पड़ा हुआ है, लिक्विडस और सॉलिडस यहाँ तकरीबन आके एक बन जाते हैं। तो अब आपको ऐसा देखें, ये एलॉय भी जो है, अगर आप ये मेटल जो है ये इसकी भी मेल्टिंग पॉइंट्स, इसका टेम्परेचर कम है और इसकी भी ऐसी मेल्टिंग पॉइंट, तो हम इसको जो लो उस पर हमें दोनों मोल्टन हालत में हो, हम ऐसे मटेरियल को एज ए सोल्डरिंग यूज़ करेंगे कि हमारे पेरेंट मटेरियल जो है ये तो सॉलिड ही रहे, और एलॉय जो है एक ख़ास पॉइंट पे ये आप पढ़ेंगे यूटेक्टिक एलॉय, इस ख़ास कंपोजिशन होती है एलॉय की। इस कंपोजिशन के जहाँ पे लिक्विडस और सॉलिडस एक ख़ास पॉइंट पे आके मिलते हों, तो यहाँ पे एलॉय की जो कंपोजिशन होगी उसको यूटेक्टिक एलॉय हम कहेंगे।
अगर यही एलॉय है या आप यहाँ पे लेते हैं तो यहाँ जाएंगे, यहाँ डिफरेंट कंपोजिशन आपको मिलेगी। यहाँ पे कंपोजिशन पर्टिकुलरली ख़ास पॉइंट पे जो कंपोजिशन आपको मिलती है वो यूटेक्टिक एलॉय कहलाता है। तो इस जो ये जो एलॉय है ये हम, चूँकि आप देखना इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत नीचे है और फ़ौरन ये सॉलिड भी हो जाएगा, जो कि आपके लिए इस जॉइनिंग में काम आएगा। तो आप इस पार्टिकुलर कंपोजिशन का एलॉय एज ए सोल्डरिंग मटेरियल, एज ए ब्रेजिंग मटेरियल यूज़ कर सकते हैं। लेकिन वेल्डिंग में आप देखते हैं तो वेल्डिंग में आपको तीनों एक ही जैसे होते हैं, तो वहाँ पे आपको यूटेक्टिक एलॉय की ज़रूरत नहीं होती है। सो होप कि आपको ये पॉइंट भी अब क्लियर हो गया होगा। थैंक यू।